Hello everyone. Now we are discussing about cloud computing. So again, it is a very distributed data processing technology right now, and it is using everywhere. Companies are giving cloud services facility right now. So it is a distributed data processing in which some scalable information resources and capacities are provided, and it allows storing, accessing data and program using the internet. So a number of facilities given the cloud computing. The main thing we can say, the delivery of computing services from remote location. That means everywhere we can locate the thing. सभी जगह हम उसको एक्सेस कर सकते हैं एवरीवेयर. लाइक उसमें आप अगर ऑप्शन देखें तो एप्लीकेशंस में आप मॉनिटर कर सकते हैं कंटेंट, कोलैबोरेशन, कम्युनिकेशन, फाइनेंस. इस तरह की एप्लीकेशंस को आप यूज़ कर सकते हो. प्लेटफॉर्म आप कोई भी यूज़ कर सकते हो जिसमें मेंटेन हो चीज़ें. इंफ्रास्ट्रक्चर में टेबलेट, ब्लॉक स्टोरेज, नेटवर्क, ये सारी फैसिलिटीज़ आपकी मिलना चाहिए, और वो सारी चीज़ें क्लाउड कंप्यूटिंग में आती हैं. तो क्लाउड रिप्रेजेंट्स द इंटरनेट. क्लाउड कंप्यूटिंग इज़ द बेसिकली न्यू नेम, एंड इट इज़ ऑलरेडी वर्किंग, एंड इट इज़ बेस्ड ऑन कंप्यूटिंग एक्टिविटीज़. सो we can say in short, this is the important thing. Cloud computing is the delivery of different services through the internet. These resources include tools application storage means where data is stored, it server, when anyone requests it, server will respond it. Databases store the data permanently. So this is the main thing. So it is connected through internet device. Basically, it is an internet based activities. In short, we can say. Now, cloud computing refers to the internet or network. Remote location, we can access it. Remote location में वो चीजें access होती, online activities perform होती, storage application मैंने अभी आपको बताया, और application में customer relation management, कंटेंट मैनेजमेंट, कम्युनिकेशन, फाइनेंस, मॉनिटरिंग, ईमेल बेस्ड एक्टिविटीज, कॉन्फ्रेंसेस, ये सारी एग्जीक्यूट होती क्लाउड पे. एंड बेसिकली वी कैन से टू एरियाज वेयर क्लाउड इज वर्किंग, पब्लिक नेटवर्क एंड प्राइवेट नेटवर्क. सो वेन लेन और वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, यू कैन यूज इट. इस तरह से यूज होता है. Now there are two types of cloud, public cloud and private cloud. Public cloud and private cloud. Public cloud are those cloud which everyone can access anywhere, anytime. And it is defined as public or common cloud services to multiple user on a network. Network पे ये कहीं भी use कर सकते हैं. और इसके जो example है, that is Google Drive, Gmail, Microsoft OneDrive, even Microsoft OneDrive also use it. OneNote, Amazon Cloud Drive. These are the public network. Now private network only shared for a privately. It can access only within the limited area, suited for secured confidential information and core system. Amazon Web Service is the example, we can say. Or anyone who is using virtual private interface. Anyone who is using virtual private interface. So these are the things which private cloud is use it. So example, Amazon Web Services भी बता रखा है, और virtual private interface भी है. These are the things. ये area भी बता रखा है. अभी multiple support, customer को support करता है.
ये कनेक्टिविटी और इंटरनेट, फाइबर और प्राइवेट नेटवर्क किसी स्पेसिफिक एरिया नेट के नेटवर्क को सपोर्ट करता है। सूटेड फॉर लेस कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन, वो कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन को वो सूट करता है, और सूटेड फॉर सिक्योर कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन कोर सिस्टम। सिक्योर तो है ही, बट अगेन रेस्ट्रिक्टेड एरिया जिसको बोल सकते हैं। सो दीज आर द थिंग विच क्लाउड कंप्यूटिंग इज यूजिंग। थ्री मेन इंपॉर्टेंट, अगेन आई एम यूजिंग इट, एप्लीकेशन, प्लेटफॉर्म एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। दिस थ्री थिंग्स आर इंपॉर्टेंट। नाउ देर आर प्राइवेट क्लाउड एंड पब्लिक क्लाउड। दीज आर द टू थिंग्स वेयर एक्सेसिबिलिटी भी इज देयर। नाउ द मेन इंपॉर्टेंट थिंग, देर आर थ्री टाइप्स ऑफ क्लाउड्स आर देयर: सॉफ्टवेयर एज सर्विसेज, इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विसेज एंड प्लेटफॉर्म एज सर्विसेज। एंड आई हैव अगेन एक्सप्लेन इट, थ्री थिंग्स आर देयर: एप्लीकेशन, प्लेटफॉर्म एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। आई एम अगेन टेलिंग अगेन एंड अगेन मेन थिंग। सो थ्री टाइप्स: सॉफ्टवेयर एज सर्विस, इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विस एंड प्लेटफॉर्म एज सर्विस। दीज आर द थ्री थ्री थिंग्स विच इज रिक्वायर्ड फॉर टाइप्स ऑफ क्लाउड कंप्यूटिंग। दीज आर द थिंग: इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विस, प्लेटफॉर्म एज सर्विस एंड सॉफ्टवेयर एज सर्विस। वी कैन ऑल्सो से थ्री टाइप्स ऑफ सर्विस, थ्री कॉमन टाइप्स ऑफ सर्विसेस आर देयर, वी कैन से। सो वन बाय वन वी हैव डिस्कस इट। दिस इज द यूज ऑफ क्लाउड। क्रिएट न्यू ऐप, न्यू ऐप वी कैन क्रिएट इट: वेबसाइट होस्टिंग, ब्लॉगिंग, स्ट्रीमिंग ऑडियो वीडियो, सॉफ्टवेयर डिमांड, एनालाइज डेटा फॉर पैटर्न एंड प्रेडिक्शन, बैकअप, डेटा स्टोर, डेटा रिकवर, ब्लॉगिंग, एंड नंबर ऑफ थिंग्स आर देयर वेर यूजिंग क्लाउड। एंड एवरीवेयर डेटा इज यूजिंग। आपने सुना भी होगा कि हर जगह लोग सारे लोग क्लाउड पे डेटा रख रहे हैं। सो अगेन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, क्लाउड कंप्यूटिंग अगेन ऑफर प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी। वॉट इज द मीनिंग ऑफ प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी? प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी का मीनिंग जो एक सिंपल है कि देर इज नो डिपेंडेंसी ऑफ एनी प्लेटफॉर्म, लाइक विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम, विंडोज, एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम। दैट मीन्स क्लाउड कंप्यूटिंग इज नॉट डिपेंडेंट ऑन ए प्लेटफॉर्म, लाइक विंडोज पे नहीं है, यूनिक्स पे नहीं है, लाइनेक्स पे नहीं है, और आप इसको ये कह सकते हैं एंड्रॉयड पे नहीं हो सकता है, आईओएस पे नहीं है, ये डिपेंडेंट नहीं है। दैट्स वाई इट इज कॉल्ड प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी। एंड वॉट इज द मीनिंग ऑफ प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट? दैट मीन्स प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट मीन्स इज फुल्ली डिपेंडेंट ऑन प्लेटफॉर्म। वो प्लेटफॉर्म पे डिपेंड करता है कि विंडोज पे ही बेस्ड है, यूनिक्स पे ही बेस्ड है, लाइनेक्स पे ही बेस्ड है, एंड्रॉयड पे बेस्ड है, आईओएस पे बेस्ड है। दिस इज द थिंग विच यू कैन यूज इट, प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी। एप्लीकेशन आर बीइंग इंटरेक्टिव। वर्किंग मॉडल फॉर क्लाउड कंप्यूटिंग, डिप्लॉयमेंट मॉडल, सर्विस। सर्विस की तो ये तीनों चीजें हमने देख ली: इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विस, प्लेटफॉर्म एज सर्विस, सॉफ्टवेयर एज सर्विस। डिप्लॉयमेंट मॉडल, पब्लिक मॉडल, प्राइवेट मॉडल, कम्युनिटी मॉडल और हाइब्रिड मॉडल। ये चार तरह के मॉडल बताए हैं जिसको यूज करा हुआ है। फिर वर्किंग मॉडल और फॉर क्लाउड कंप्यूटिंग: डिप्लॉयमेंट मॉडल, पब्लिक क्लाउड फॉर जनरल पर्पस। नेक्स्ट है प्राइवेट क्लाउड। प्राइवेट क्लाउड एक्चुअली यूज इट ऑन ए स्पेसिफिक एरिया, लाइक स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन, वी कैन से। नेक्स्ट इज कम्युनिटी क्लाउड। कम्युनिटी क्लाउड इज यूज फॉर स्पेशली ग्रुप और ग्रुप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन और ग्रुप ऑफ कंपनीज, वी कैन से। एंड हाइब्रिड क्लाउड वी कैन यूज फॉर कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल थिंग्स, लाइक सारे कॉम्बिनेशन उसमें हो सकते हैं, लाइक प्राइवेट भी हो सकता है, पब्लिक भी हो सकता है, ये दोनों चीजें हो सकती है। नेक्स्ट, ये जो क्लाउड है, लैपटॉप कैन ऑल्सो यूज, नेटवर्क एरिया यूज इट, टेबलेट यूज, डेटाबेसेस, एवरीवेयर क्लाउड कंप्यूटिंग इज यूज। सो नथिंग स्पेशल इन दिस स्लाइड।
Now, if we are comparing private cloud and public cloud, so hosted services provider side, provider that means Google, hosted enterprise or service provider server, service provider whatever, maybe any specific organization, like at the bottom of the thing, Packward Enterprise offer Helion's cloud suite service, Helion cloud system hardware. They are the giving services. Cheaper than next public cloud is cheaper than private cloud. Obviously, private cloud have a specific area, so it's cheaper. And private cloud is costlier. It is not cheaper. Then public and private both clouds use infrastructure, but public cloud use shared infrastructure. Shared means everywhere everything is shared. Whatever things are giving public, because three areas are there: software as services, infrastructure as services, platform as services. Software means all types of software is facility provided. In the platform, all types of platform like Windows. I have given example Windows, Unix, Linux. Next is support connectivity over internet, internet पे connectivity, support connectivity over internet private network. इसमें private area भी आ गया. Require higher level of security. तो हाई लेवल की सिक्योरिटी मिलती है, फिर रिक्वायर मीडियम लेवल ऑफ सिक्योरिटी, फिर नेक्स्ट है सपोर्ट मल्टीपल कस्टमर. ये इसको सपोर्ट करते हैं मल्टीपल कस्टमर को, एंड हियर सपोर्ट वन कस्टमर. ऑब्वियसली रेस्ट्रिक्टेड एरिया है, लिमिटेड फैसिलिटी, लिमिटेड ऑर्गेनाइजेशन हैव एक्सेस द क्लाउडिंग क्लाउड फैसिलिटी. सो हियर सर्वर इज शेयर्ड, हियर डेडिकेटेड सर्वर, दैट मीन्स वॉट एवर सर्वर वी आर गिविंग फॉर शेयरिंग इट, इट विल शेयर इट. सो दैट्स वाई इट इज कॉल्ड डेडिकेटेड सर्वर. हियर कॉस्ट इज फिक्स्ड, हियर इज वेरिएबल कॉस्ट, बिकॉज इफ लिमिटेशन क्रॉस, लाइक सपोज 10-15% कैन एक्सेस इट, तो नॉट मोर देन एक्सेस. इफ यू आर एक्सेसिंग मोर देन वेरिएबल कॉस्ट. मल्टी टेनेंट आर्किटेक्चर, डिफरेंट डिफरेंट आर्किटेक्चर्स आर देयर. डेडिकेटेड कस्टमर आर्किटेक्चर, हियर एग्जांपल्स गूगल यूज इट, विंडोज एजुरा सर्विस प्लेटफॉर्म इज यूज, हियर प्राइवेट सर्विसेज यूज इट, हेलियन मैनेज्ड प्राइवेट क्लाउड सर्विस कंपनी. Now, which are the things, who can manage the things? Exactly, provider also use it. Those who are providing the service, जो service provide करता है वो, ये blue color की जो चीजें हैं, that they are providing the service. जैसे software as platform में application भी वही provide करता है, data भी वही provide करता है, run time पे वही provide करता है, middleware, operating system, OS stands for operating system, visualization वही provide करता है, server वही provide करता है, storage वही provide करता है, network वही provide करता है. फिर उसके बाद सर्वरलेस में बात करें तो एप्लीकेशन सर्वर जहाँ नहीं है वहाँ एप्लीकेशन, ये जो ग्रीन एरियाज दिखा रहा, दैट मीन्स यू कैन मैनेज इट, वी आर मैनेजिंग, वी कैन से नॉर्मली हम मैनेज कर सकते हैं उसको. सो दिस इज द थिंग. सेकंड, सर्वरलेस में डेटा, रन टाइम, मिडिलवेयर, ऑपरेटिंग सिस्टम, वर्चुअलाइजेशन, एवरीथिंग मैनेज बाय प्रोवाइडर. दो आर गिविंग द फैसिलिटी ऑफ क्लाउड, क्लाउड की जो फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है वो, एंड एवरीवन इज गिविंग द फैसिलिटी ऑफ प्रोवाइड क्लाउड. फिर नेक्स्ट है पॉस, एप्लीकेशन और डेटा, प्लेटफॉर्म एज सर्विस बताया, तो एप्लीकेशन एंड डेटा विल प्रोवाइड यू मैनेज इट, एंड रन टाइम एवरीथिंग
बिकॉज प्लेटफॉर्म नॉर्मली आपका है लाइक विंडोज प्लेटफॉर्म इफ यू आर यूजिंग यूनिक्स लिनक्स ऑलरेडी. नेक्स्ट इज इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विस एप्लीकेशन डेटा रन टाइम मिडलवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम. इंफ्रास्ट्रक्चर में तो नॉर्मली यू वॉट एवर थिंग्स आर यू हैव यू कैन मैनेज इट ऑल दिस थिंग्स. इस पॉइंट्स पे सारे कंपेरिजन हो रहे हैं. दीज आर द पॉइंट्स विच आर कंपेरिड. प्रोवाइडर इंफ्रास्ट्रक्चर है सर्विसेज में ऑलरेडी जो जो चीज अवेलेबल है उसमें वर्चुअलाइजेशन सर्वर स्टोरेज नेटवर्क ये एरिया को डिफाइन कर. फिर ये तीनों में ये चीजें बताई कि कौन कौन सी चीजें कैसे काम करती है क्लाउड पे. प्लेटफॉर्म एज सर्विसेज इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विसेज और सॉफ्टवेयर एज सर्विसेज. सॉफ्टवेयर एज सर्विसेज में ईमेल सीआरएम कोलोबरेटिव ईआरपी कंज्यूम आईटी. प्लेटफॉर्म एज सर्विस में एफ डीएवी डीसीएन सपोर्ट वेब स्ट्रीमिंग बिल्ड ऑन आईटी. इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विस में कैशिंग नेटवर्क सिक्योरिटी सिस्टम मैनेजमेंट एंड माइग्रेट टू आईटी. सो दीज आर द थिंग्स. नेक्स्ट सॉफ्टवेयर सर्विस. व्हेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट सॉफ्टवेयर सर्विस विच आर द सॉफ्टवेयर दिस टाइप ऑफ फैसिलिटी इज गिवन लाइक गूगल इज गिविंग द फैसिलिटी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी हैज गिविंग द फैसिलिटी सिस्को वेबएक्स ऑल्सो गिविंग द फैसिलिटी. सो सॉफ्टवेयर एज सर्विसेज प्रोवाइडर मैनेज द इंफ्रास्ट्रक्चर ऑपरेटिंग सिस्टम मिडलवेयर नेटवर्क सर्वर. जो पॉइंट्स हमने कंपेयर करे थे जो पॉइंट्स हमने देखे थे वो पॉइंट्स ही कंपेयर हो रहे हैं उन्हीं पॉइंट्स के बेसिस पे हम बता रहे हैं. उसी पॉइंट्स के बेसिस पे हमने डिस्कस करी है. मिडलवेयर है वर्चुअलाइजेशन है सर्वर है नेटवर्क एरिया है दिस ऑल थिंग्स कंपेयर इट. सो सॉस के एग्जांपल माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 सेल्सफोर्स सिस्को वेबएक्स गूगल ऐप. प्लेटफॉर्म एज सर्विस. अब प्लेटफॉर्म कौन प्रोवाइड करता है. मैंने अभी प्लेटफॉर्म तो कई बार आपको रिवाइज कर दिया. तो प्लेटफॉर्म AWS अमेज़न वर्क सर्विस इलास्टिक बीनस्टैक अपाचे स्ट्रेस्टो गूगल ऐप इंजन और माइक्रोसॉफ्ट अजूरा. तो ये है प्लेटफॉर्म एज सर्विस की बात. यहाँ है ये वाली. फिर नेक्स्ट है मतलब प्लेटफॉर्म में आपको ऑपरेटिंग सिस्टम मैंने एग्जांपल बताया ही. फॉर एनी कंपनी दैट डेवलप्स सॉफ्टवेयर एंड वेब बेस्ड एप्लीकेशन. वेब बेस्ड मतलब इंटरनेट बेस्ड एप्लीकेशन एंड मल्टीपल प्लेटफॉर्म कंप्यूटर मोबाइल डिवाइस कैन बी क्वाइट एक्सपेंसिव. बाय यूजिंग पास कस्टमर कैन एक्सेस द डेवलप टूल्स दे नीड वॉट एवर दे रिक्वायर. तो वो एग्जाम्पल देख ही रखें. तो प्लेटफॉर्म एज सर्विसेज के एग्जाम्पल मतलब आप कहाँ माइक्रोसॉफ्ट एजुरा यूज कर सकते हो गूगल ऐप इंजन यूज कर सकते हो जो भी प्लेटफॉर्म प्रोवाइड होता है वट एवर प्लेटफॉर्म इज प्रोवाइडिंग. फिर इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विसेज. इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विसेज में काफी सारी सर्विसेज तो बाद में यूज होती हैं. इट प्रोवाइड्स अ कंप्लीटली वर्चुअलाइजेशन कंप्यूटर कंप्यूटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर दैट इज प्रोविजेंट एंड मैनेज्ड ओवर द इंटरनेट. इंटरनेट के थ्रू वही मैनेज होती है. एंड IIS प्रोवाइड्स मैनेज द फिजिकल एंड ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर सर्वर डेटा स्टोरेज इन ए डेटा सेंटर बट अलाउ कस्टमर टू फुल्ली कस्टमाइज दोज वर्चुअलाइज रिसोर्सेज टू सूट देयर स्पेसिफिक नीड्स. एग्जाम्पल इसके भी इंफ्रास्ट्रक्चर के माइक्रोसॉफ्ट अजूरा अजूरे जो है अमेजन वेब सर्विसेज है AWS सिस्को ये सारे ही सभी उस पर यूज होते हैं. गूगल कंप्यूट इंजन मेटा क्लाउड ये सारे यूज होते हैं. तो सॉफ्टवेयर सर्विसेज का अपन देख ही चुके हैं. गूगल ऐप ड्रॉप्स इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विसेज फिर अपन ने यूज करी. प्लेटफॉर्म एज सर्विसेज. नाउ नेक्स्ट टेक्नोलॉजी
ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी अगेन इट इज द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वी कैन से एंड इट इज द लेटेस्ट इमर्जिंग ट्रेंड वी कैन यूज इट वेरी इम्पोर्टेंट एज फार एज राइट नाउ इज कंसर्न एक्चुअली वी कैन से इट्स ए नेटवर्क एरिया वेर स्प्रेड इट सभी जगह नेटवर्क एरिया फैला हुआ है एंड डिफरेंट डिफरेंट वी कैन से कनेक्टिंग डिवाइसेस आर देयर अलग अलग कनेक्टिंग डिवाइसेस है जो वर्क करती है मतलब सेपरेट ब्लॉक्स क्रिएटेड और सेपरेट ब्लॉक्स के अकॉर्डिंग वर्क होता है तो वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी होती है डिसेंट्रलाइजेशन एंड शेयर डेटाबेस पे काम करती है सेंट्रलाइज डेटा नहीं होता डिसेंट्रलाइज मतलब एक ही जगह डेटा नहीं है अलग अलग जगह डेटा मिलेगा और अलग अलग जगह उसकी फैसिलिटी होगी अब अलग अलग जगह डेटा मिलेगा तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन रेज होना चाहिए कि सिक्योरिटी पर्पस क्या है सिक्योरिटी क्या है तो उसमें क्या होता है कि ब्लॉकिंग कर दी जाती है इस ब्लॉक है सम डेटा कॉल्ड हेडर विच इज विजिबल टू एवरी अदर नोड सब एक सबको एक दूसरे को दिखता है जैसे अपन नॉर्मली नेटवर्क एरिया नहीं क्रिएट करते हैं वन कनेक्टेड है टू से टू कनेक्टेड है थ्री से थ्री कनेक्टेड है फोर कनेक्टेड है फाइव से इस तरह से चीजें एक्सेस होती है तो ब्लॉकचेन में काम करती है तो गूगल डॉक एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है कि आपने एक पे करा और फिर आप सेकंड पे भेजा थर्ड पे भेजा फोर्थ पे भेजा तो व्हेन वी क्रिएट अ डॉक्यूमेंट एंड शेयर्ड इट विद अ ग्रुप ऑफ पीपल द डॉक्यूमेंट इज डिस्ट्रीब्यूटेड इंस्टेड ऑफ कॉपी और ट्रांसफर्ड तो अलग अलग जगह वो कॉपी नहीं आ रही वो खाली शेयर्ड हो रही है दिस क्रिएट्स अ सेंट्रल डिसेंट्रलाइज डिस्ट्रीब्यूशन और ये चीज डिसेंट्रलाइज डिस्ट्रीब्यूशन को बताती है No one is locked out waiting changes from another party while all modifications to the doc are being recorded in real time. फिर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी रेफर्स टू द ट्रांसपेरेंट इसमें क्या क्या चीजें हैं ट्रांसपेरेंट है पब्लिकली एक्सेसिबल लेजर है दैट अलाउ अस टू सिक्योरली ट्रांसफर द ऑनरशिप ऑफ यूनिट्स और सेपरेट ब्लॉक्स बने गूगल डॉक जो आपको एग्जांपल बताया वो है और डिसेंट्रलाइज डेटा मेंटेन करती है चीजों को अच्छा इसमें एक और बात है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी लिमिटेड नहीं है बिटकॉइन तक या कहीं और करेंसी तक ये एक इम्पोर्टेंट बात है ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी कैसे वर्क कर रही है ट्रांजेक्शन ने रिक्वेस्ट करी कोई दिस ट्रांजेक्शन इज टू ब्रॉडकास्ट टू पीयर नेटवर्क नेटवर्क से फिर नोट्स ऑल वैलिडेट ऑल ट्रांजेक्शन यूजिंग एल्गोरिथम एंड वैलिडेट वैलिडेशन चेक करेगा कि वो ट्रांजेक्शन करेक्ट है कि नहीं फिर वो चेक करने के बाद वेरीफाइड ट्रांजेक्शन अगर होता है तो फिर आगे भेजेगा द ट्रांजेक्शन इज कम्बाइंड विथ अदर ट्रांजेक्शन अगर दूसरे को और कोई ट्रांजेक्शन से मिले हुई चीज़ें हैं या परफॉर्म है जैसे हम ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं ना तो उसके हर उसके सर्वर अलग अलग होते हैं और उसके अकॉर्डिंग काम होता है दिस न्यू ब्लॉक इज एडेड टू ब्लॉकचेन परमानेंटली और ये ब्लॉक परमानेंट होगा और बाद में ट्रांजेक्शन आपका कंप्लीट हो जाएगा तो दिस इज द थिंग विच यू कैन मेंटेन इट ये मेंटेन करते हैं डिसेंट्रलाइज डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर इसमें ये तीन इंपॉर्टेंट बात है डिसेंट्रलाइज डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी और ये उसका आप देखो ये ट्रांजेक्शन इज रिक्वेस्टेड ब्लॉक दैट रिप्रेजेंट द ट्रांजेक्शन इज क्रिएटेड फिर ब्लॉक इज सेंड टू एवरी नोड मतलब हर सिस्टम नोड स्टैंड्स फॉर सिस्टम सिस्टम स्टैंड्स फॉर नेटवर्क नेटवर्क मतलब कंप्यूटर नहीं कोई भी ऐसा नोड कोई भी डिवाइस जो नेटवर्क से कनेक्टेड हो Either wireless or wireless, किसी से भी नोट वैलिडेट द ट्रांजेक्शन उससे वैलिडेशन होगा ट्रांजेक्शन का कि करेक्ट है कि नहीं नोट्स रिसीव्ड अ रिवार्ड और प्रूफ ऑफ वर्क कोई काम किया हो तो पता पड़ेगा कि हाँ करेक्ट द ब्लॉक इज एडेड टू द एग्जिस्टिंग ब्लॉकचेन और ब्लॉक ऐड हो जाएगा
मतलब कोई ट्रांजेक्शन करेगा, ये ब्लॉक है, वो ब्लॉक उसमें ऐड हो जाएगा। ब्लॉक दिख रहा है, ब्लॉक सब जगह भेजा, वेरीफाई हुआ तो ऐड हो जाएगा, और ऐड हो जाके ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। गूगल का डॉक का जो एग्जांपल अभी आपको बताया, वही वही सेम पैटर्न पे वर्क करता है। फिर इसमें एक और चीज है, कॉपीराइट एंड ऑनरशिप लॉ ऑन म्यूजिक वीडियो ब्लॉग्स एंड अदर ऑनलाइन कंटेंट आर मोस्ट इन टूडेज डेज, दिस लॉ कैन बी मेड सिक्योर थ्रू ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। तो ये सब ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के थ्रू सिक्योर है। डिजिटल कंटेंट डाउनलोड वुड बी ए गुड ऑप्शन एज इट इंश्योर्स दैट द आर्टिस्ट और क्रिएटर ऑफ कंटेंट ऑल्सो गेट्स देयर फेयर शेयर। ब्लॉकचेन ऑल्सो वुड प्रोवाइड रियल टाइम एंड ऑथेंटिक रॉयल्टी डिस्ट्रीब्यूशन डेटा। नेक्स्ट, ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है। नेक्स्ट है ग्रिड कंप्यूटिंग। ग्रिड का मीनिंग जो होता है, जो मीनिंग ऑफ ग्रिड कंप्यूटिंग, इट इज जस्ट ए कॉम्बिनेशन, जो नॉर्मली रो और कॉलम की सेल जो होती है ना, उस टाइप्स को ग्रिड कंप्यूटिंग बोलते हैं, जिसमें अलग अलग मतलब एग्जैक्टली एक रो के फॉर्म में बनाना, ग्रिड बना दी जाती है, उसी को ग्रिड कंप्यूटिंग बोला जाता है। अगेन, ग्रिड कंप्यूटिंग अलाउ यू टू टेक ए कंप्यूटेशन ऑप्शनली स्प्लिट इनटू मल्टीपल पार्ट्स, और अगेन इट इज पार्ट ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग। डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग का पार्ट है ये, द कोऑर्डिनेशन एंड शेयरिंग ऑफ ग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूट नेटवर्क। नेटवर्क ऑफ कंप्यूटर रनिंग स्पेशल ग्रिड कंप्यूटिंग नेटवर्क सॉफ्टवेयर। कलेक्शन ऑफ कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इज कॉल्ड मिडिलवेयर। सो दे आर फिजिकली कनेक्टेड ग्रुप। ग्रिड कंप्यूटिंग फिजिकली कनेक्टेड होता है नेट पे, और जिससे आप किसी भी तरह का डेटा का एनालाइज कर सकते हो। मतलब ग्रीड बना जाती है एक रो में कि ये नेटवर्क है, ये दूसरा नेटवर्क है, ये तीसरा नेटवर्क है, और इसका फायदा ये मिलता है कि जैसे कोई क्लाउड सर्विस है और किसी वेंडर को रिक्वायर्ड है इंफ्रास्ट्रक्चर, तो वो उसको यूज कर सकता है। बट इन ग्रीड कंप्यूटिंग मल्टीपल कंप्यूटिंग नोड्स वुड बी ज्वाइंट, एक साथ कई जगह ज्वाइन हो सकते हैं। ये ग्रीड कंप्यूटिंग एक दूसरे से नोड जुड़े हुए हैं, ये नोड जुड़े हुए हैं। अच्छा, दोनों में डिफरेंस क्या है मैं बता दूं आपको, क्लाउड कंप्यूटिंग और उससे। ग्रिड कंप्यूटिंग में एडवांटेज ये होता है कि सिंगल एप्लीकेशन वर्क करती है, और इसमें क्लाउड कंप्यूटिंग में मल्टीपल सर्विसेज वर्क करती है। फिर ग्रिड कंप्यूटिंग में ऐसा है कि अलोकेशन मल्टीपल अलोकेशन अलोकेशन ऑफ मल्टीपल सर्वर इनटू ए सिंगल एप्लीकेशन, एक एप्लीकेशन के लिए मल्टीपल सर्वर यूज होते हैं। और क्लाउड कंप्यूटिंग में क्या होता है, वर्चुअलाइजेशन ऑफ सर्वर, सर्वर का वर्चुअलाइजेशन होता है, वन सर्वर टू कंप्यूट सेवरल टास्क और सर्विस कॉन्करेंटली। तो ये उसकी चीजें परफॉर्म होती है। सेकंड, हम बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर की डिसेंट्रल वर्चुअलाइजेशन की बात करें, तो वर्चुअलाइजेशन ऑफ डेटा इन कंप्यूटिंग रिसोर्सेस, मतलब वर्चुअलाइजेशन में डेटा और कंप्यूटर दोनों के रिसोर्सेस यूज होते हैं। ग्रिड कंप्यूटिंग में, इन ग्रिड कंप्यूटिंग वर्चुअलाइजेशन ऑफ डेटा इन कंप्यूटिंग रिसोर्सेस, एंड वी कैन से लाइक क्लाउड कंप्यूटिंग वर्चुअलाइजेशन ऑफ हार्डवेयर सॉफ्टवेयर स्टोरेज प्लेटफॉर्म एवरीथिंग इज यूज्ड। एग्जाम्पल जो हम बात करें तो ग्रिड कंप्यूटिंग के जो एग्जाम्पल की बात करें, तो एग्जाम्पल जो है ग्रिड चेन, ग्रिड चेन
ग्रिड गेन, जेपीपीएफ, जे बॉस केशे, ईएच कैसे? ये एग्जाम्पल है। और अगर हम क्लाउड कंप्यूटिंग की बात करें तो क्लाउड कंप्यूटिंग में काफी सारे एग्जाम्पल है। गूगल ड्राइव, वन ड्राइव आप क्लाउड पे यूज करते हो, सेव एस का ये कई बार करते हैं ना, तो क्लाउड पे पूछता हो। फिर ऑफिस, शेयर पॉइंट, माइक्रोसॉफ्ट अजूरा, AWS, अमेजन वेब सर्विस। तो गूगल और अमेजन एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, दोनों बाहर की कंपनी हैं। और होमोजीनियस रिसोर्सेस प्रोवाइड होता है क्लाउड कंप्यूटिंग में, और इसमें डिफरेंट सिटीज और जोग्राफिकल एरिया डिफरेंट होता है। बाकी यहाँ दिखाई मल्टीपल कंप्यूटर्स जोग्राफिकली एरिया है, नॉट बट कनेक्टेड बाय नेटवर्क टुगेदर, और वो नेटवर्क से कनेक्टेड रहते हैं। तो ये चीजें हैं। तो अब इसमें मैंने आपको सारी चीजें बता दी। इसमें अगर आपको कोई किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो, मैंने जो डिस्कस करी, ग्रिड कंप्यूटिंग, ब्लॉक टेक्नोलॉजी, क्लाउड कंप्यूटिंग, दीज आर द थिंग्स, दिस टेक्नोलॉजी आई हैव डिस्कस इट, एंड यू हैव एनी क्वेरी यू कैन राइट इट ऑन कमेंट बॉक्स, कमेंट बॉक्स पर लिख दें आप। और किसी भी तरह का कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में अगर आपको प्रॉब्लम हो तो आप मैसेज कर दें, है ना। एंड इफ यू थिंक वीडियो इज गुड, लाइक इट एंड ऑल्सो सब्सक्राइब इट एंड फॉरवर्ड टू अदर स्टूडेंट्स, सो अदर स्टूडेंट कैन ऑल्सो टेक बेनिफिट ऑफ दैट। सो दिस इज द इम्पॉर्टेंट थिंग, एंड दिस आर ऑल आर इमर्जिंग ट्रेंड्स राइट नाउ, लाइक ग्रिड कंप्यूटिंग, बिग डेटा, ब्लॉक चेन टेक्नोलॉजी, हडूप। इवन हडूप इज नॉट इन योर कोर्स। सो दीज आर द थिंग्स विच आई हैव डिस्कस्ड इट। थैंक यू।